हाय दोस्तों, मेरे इस फ्लो अपने यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेजर सिक्योरिटी अलार्म कैसे बनाते हैं ये दिखाऊंगा। इसके लिए आपको ये ब्रेड बोर्ड, 9 वोल्ट बैटरी, कनेक्टिंग वायर्स, बजर, 100K का रजिस्टर, एलईडी, ये एलईडी लगेगा, एलडीआर लगेगा। इसके बाद आपको ये ट्रांजिस्टर लगेगा, ये ABC 547 का ट्रांजिस्टर है। सबसे पहले हमें ये ट्रांजिस्टर लगाना है। इसका जो कर्सर सरफेस है ये इस तरफ होगा। चलिए ट्रांजिस्टर ब्रेडबोर्ड पर लगाते हैं। देखिए मैंने ट्रांजिस्टर ब्रेडबोर्ड पर लगा दिया है। इसका ये वाला एक कलेक्टर है, बीच वाला बेस और ये राइट वाला एमीटर है। इसके बाद आपको ये एलडीआर लगाना है ट्रांजिस्टर के बेस और एमीटर के साथ। एलडीआर के बाद आपको रेजिस्टर लगाना है। हमारा रेजिस्टर 100K ओम रेजिस्टेंस का है। हम इसे ट्रांजिस्टर के बेस और किसी भी एम्प्टी स्पेस में लगा देंगे। देखिए मैंने रेजिस्टर लगाया है। इसके बाद हमें एलईडी लगानी है। एलईडी का जो एनोड है ये रेजिस्टर के एनोड के साथ यानी एम्प्टी स्पेस में लगेगा, और जो कैथोड है ये ट्रांजिस्टर के कलेक्टर के साथ लगेगा। आप देख सकते हैं मैंने एलईडी लगा ली है। इसके बाद आपको कनेक्टिंग वायर्स यूज करके बजर लगाना है। बजर का जो निगेटिव टर्मिनल है ये एलईडी के निगेटिव यानी कैथोड के साथ आएगा, और जो बजर का पॉजिटिव टर्मिनल है ये एलईडी के एनोड के साथ आएगा। चलिए अब हम बजर लगाते हैं। ये स्मॉल बजर है। इसका पॉजिटिव हम एलईडी के एनोड के साथ जोड़ देंगे, और निगेटिव है जो एलईडी के कैथोड के साथ जोड़ देंगे। नैनो वोल्ट बैटरी कनेक्ट करने के लिए हम कनेक्टिंग वायर्स का यूज करेंगे। पहले पॉजिटिव टर्मिनल के लिए मैंने ये वायर यूज की है। इसका जो हम पॉजिटिव टर्मिनल है वो एलईडी के एनोड के साथ जोड़ देंगे। आप देख सकते हैं मैंने इसे जोड़ दिया है। इसके बाद आपको जो निगेटिव टर्मिनल है वो ट्रांजिस्टर के एमीटर के साथ जोड़ देना है। देखिए मैंने ये जोड़ दिया है निगेटिव टर्मिनल। इसके बाद हमें ये 9 वोल्ट बैटरी कनेक्ट करनी है। इसका जो रेड टर्मिनल है ये पॉजिटिव टर्मिनल है, और जो ब्लैक है ये निगेटिव। चलिए मैं निगेटिव टर्मिनल से ज्वाइन करता हूँ, और पॉजिटिव से। आप देख सकते हैं एलईडी चालू हो चुकी है। टेस्टिंग के लिए आपको ये लेजर लाइट का यूज़ करना पड़ेगा। देखिए जैसे मैं लेजर लाइट एलडीआर पर डालता हूँ एलईडी बंद हो जाती है। जब एलडीआर पर लेजर नहीं पड़ती तो इसका बजर बजने लगता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर। थैंक यू दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।